ये देखें भाई, ये देखें भाई, टेपिंग लगा रहे हैं माशाल्लाह, बड़ी अच्छी टेपिंग करते हैं ये। आप इनके पास ज़रूर आएँ। इनकी दुकान है ये गुजरांवाला के पुल के नीचे। ये कौन सी जगह आप साहब? ये छोटी सिविल लाइन ऑटो मार्केट। छोटी सिविल लाइन आतफ मार्केट है। एंटर होते सार ही आपको ना लेफ़्ट साइड पे दुकान नज़र आ जाएगी। एक ही दुकान है इनकी। ये इनका बोर्ड है, ये देखें। और वेखी सुनिए उन्होंने भाई माशाल्लाह, ये काम पूरी नीयत से करते हैं अपना। बड़ी अच्छी टेपिंग लगाते हैं और रेट भी इनके बहुत मुनासिब हैं। तो बेफिक्र हो के इनके पास आएँ आप और अपना काम करवाएं। मुख्तलिफ रेट ने भैन पसंद करो कि लैने जी। ये हमारी बाइक है, न्यू ली थी, इसको टेपिंग लगवा रहे हैं। ये भाई हैं साथ, ये आए हुए हैं टेपिंग लगवाने के लिए। ठीक है, इनकी बाइक है। That's my bike. Check this. लो जी, पीछे भी इन्होंने पूरा काम लगवाया हुआ है। ये क्या बात है, क्या बात है भाईजान 1300 रुपये का सेट मिलेगा। टैंकी फ्रेश होएगी, नवी आदत होएगी, रंग की गारंटी होएगी। है। इनके पास टैंकियाँ भी पड़ी हुई हैं, टैंकी टॉप पे सारा मसंग इनके पास सिस्टम है। ठीक है, ये देखें, ये टेप लगा रहे हैं। आपको तरीका भी बताते हैं आज टेप लगाने का, कैसे ये टेप लगाते हैं। स्टार्टिंग है ये। सुहेल ब्रो, वाइट ही लगा दो। सुहेल ब्रो देख लें, आप बता दें kindly। ये ऐसा सुहेल भाईजान, ये फ्रंट वाले एरिया पे वाइट साइड में येलो हो सकता है? नहीं ऐसे नहीं। चलें ठीक है, जैसा आपको कॉम्बिनेशन सूट करता है। ठीक है ना, वाइट येलो करवाना। यार देखो ना ब्रो, ये वाला एरिया जो है ना, वाइट तो सेम लाइक दिस वैसा ही होगा। हाँ, जेनमन जैसे होता है वो। हाँ, मैं कह रहा था आई थिंक ये वाला जो है ना वाइट हो जाए, ये साइडों पे येलो हो जाए। ऐसे नहीं होता। कॉम्बिनेशन सूट नहीं करेगा। चलें जी, वाइट करते हैं। ओके, आप सब वाइट कर दीजिएगा। आप साहब ज़रा गए हैं अंदर, वो कस्टमर को डील कर रहे हैं अंदर। और टैंकीज़ का भी इनका काम है ना, टैंकी टॉप पे माशाल्लाह अच्छा सेटअप इन्होंने बनाया हुआ। काफ़ी बड़ी शॉप है। ये अहमद भाई स्माइल कर रहे हैं साथ, ये मेरे साथ ही है। ठीक है, ये भाई हैं मेरे। ठीक है, ये हम पुल के नीचे आए हुए हैं मार्केट में। ठीक है, चलें फ्रेंड, आपको मैं बाकी फिर दिखाता हूँ। आप साहब ज़रा अंदर डील कर रहे हैं, उनसे ज़रा नाम भी लिखवाना है हमने, और फिर बाकी वीडियो आपको फिर दिखा